बसमल वसल्लमसूल अम्माद फ़ौज बिमिनि बसमल रहीमदीन अकालबल मोहतरम सामिन कराम रमज़ान का महीना आया इस महीने में हमने बहुत सारी इबादतें कें नमाज़ों की पाबंदी ज़िक्रज़कार दुआएँ सदका व खैरात और फिर बाज़ लोग एतकाफ़ बैठे और फिर सबसे बड़ी बात कि वो लोग जिन्होंने लैलतुल कदर की तलाश में आखिरी ताक रातें जाग कर गुजारी सबसे पहले तो हमें अल्लाह तला से दुआ करनी है कि अल्लाह ताली हमारे इन आमाल को इन इबादतों को कबूल फरमा रबाना तकबल मन्ना इब्राहीम अलात वाम ने यही दुआ की थी कि अल्लाह ये इबादत ये नेकी मेरी कबूल फरमा तो हर इंसान को ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमने तेरी तौफीक से इबादतें तो की हैं ये टूटी फूटी इबादतें अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमा दूसरे नंबर पर मोहतरम भाइयों ये जो इबादतों का सिलसिला हमारा जारी रहा रमज़ान में ये एक हमारी ट्रेनिंग है अल्लाह ताला ने एक महीना हमारी ट्रेनिंग करवाई है ट्रेनिंग के बाद अल्लाह तला ने हमें तैयार किया है कि जिस तरह रमज़ान के अंदर हम इबादतों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते रहें रमज़ान के बाद भी ये सिलसिला इसी तरह जारी रहना चाहिए रुकना नहीं चाहिए ऐसा ना हो कि रमज़ान गुज़र गया अब अजान की आवाज़ आए और हमारे कानों में झूं तक न रहेंगे रमज़ान में मस्जिद आबाद और जैसे ही रमज़ान का महीना जाता है मस्जिदें वान हो जाएं, जिस तरह घर के अंदर मेहमान आते हैं ना मेहमान बच्चे होते हैं मेहमान होते हैं एक रौनक लग जाती है जैसे ही मेहमान चले जाएं घर वैरान हो जाते हैं कहीं हमारी सूरत हाल ऐसी ना हो जाए कि रमज़ान जाने के बाद मस्जिदें जो हैं वो वैरान हो जाएं, कहीं हम वो जिस तरह कहते हैं ना कि रमज़ानी मुसलमान या सीज़न के मुसलमान हम ना सीज़न के मुसलमान बने ना रमज़ानी मुसलमान बने बल्कि पक्के मुसलमान बन जाए ये जो सिलसिला हमने रमज़ान में शुरू किया है इसको जारी रखें हाँ मोहतरम भाइयों अगर हम इन इबादतों को जारी रखेंगे नमाज को जारी रखेंगे सदका खैरात को जारी रखेंगे जिक्र अजगार को जारी रखेंगे और नहीं तो लंबा रात का क़याम ना सही कम अज़ कम दो नवाफिल इस सिलसिले को आगे हम अगर जारी रखेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हमारे लिए क़ुरान मजीद के अंदर खसूस इनाम है सबसे पहला इनाम अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर तुम इन आमाल पे, इन आमाल पे ये आमाल करते रहोगे इन आमाल को छोड़ोगे नहीं सिलसिला जारी रखोगे तो सबसे पहला इनाम होगा त तजलमलाई का अल्लाह आसमान से तुम्हारे लिए फ़रिश्तों को भेजेगा और मोहतरम भाइयों फरिश्तों का उतरना कोई मामूली बात नहीं है फरिश्तों का दुनिया में आना इंसानों के लिए ये मामूली बात नहीं है आज एक आदमी हो दुनिया में वो बाहर निकले उसके साथ चंद लोग बाहर निकले आदमी अपने आप को बड़ा समझता है कि यार मेरे प्रोटोकॉल में इतने लोग आ जाते हैं किस कदर खुश नसीब होगा वो आदमी जिसके प्रोटोकॉल में अल्लाह आसमान से फ़रिश्ते तजल वाल ही मिलमलाई का फरिश्ते आते हैं और फिर लोग लोगों का प्रोटोकॉल वो ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया तक महदूद होगा हैं लेकिन फरिश्तों का उतरना दुनिया में भी है मौत के वक़्त भी होगा इसी तरह कब्र में भी होगा जनाजे में भी होगा मैदान महशर में भी होगा फरिश्ते जब किसी इंसान के लिए उतरते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों का साथ मरने के बाद भी जारी रखता है जिस तरह के हदीस में आया है कि जब नेक बंदे की रूह कब्ज़ होती है तो अल्लाह आसमान से फरिश्तों का जमे गफीर भेजते हैं पूरा फरिश्तों का प्रोटोकॉल होता है उसकी रूह को कब्ज़ करने के लिए जो आते हैं रूह को कब्ज़ करते हैं वो रूह आसमान पे जाती है फरिश्तों के प्रोटोकॉल पे जाती है फिर पहले आसमान पे जाती है उसका तहारफ़ होता है हर तरफ मरहबा मरहबा की आवाज़ें सुनाई देती हैं तो ये इतना बड़ा प्रोटोकॉल जब इंसान की रूह निकलती है तो ये फ़रिश्तों की वजह से इंसान को मिलता है यानी फरिश्ते मरने के बाद भी मौत के वक़्त भी इंसान के साथ रहते हैं फिर जनाजे में भी रहते हैं देखो ना आज आदमी फौत हो जाए उसके जनाजे पढ़ने के लिए कितने लोग आते हैं पचास सौ अगर किसी आदमी के जनाजे में पाँच सौ लोग आ जाए हम समझते हैं बहुत बड़ा जनाजा हुआ इसका इसके जनाजे में पाँच सौ बंदे आ गए हज़ार आ जाएं दो हज़ार आ जाएं लेकिन किस कदर खुश नसीब होगा वह आदमी जिसके प्रोटोकॉल में जिसके जनाजे में अल्लाह आसमान से फरिश्ते न करे वसाद रजील्ल्ला तआला हो रसूल सल्ला वसम ने फरमाया साद तैया नो उसका जनाजा पढ़ने के लिए अल्लाह ने आसमान से सत्तर हज़ार फरिश्तों को भेजा है तो किस कदर खुश नसीब है वो आदमी जिसके जनाजा फ़रिश्ते पढ़ें जनाजे में फ़रिश्ते उतरें तो मोहतरम भाइयों सबसे पहला इनाम उस आदमी को मिलता है जो इन इबादतों के सिलसिले को जारी रखेगा त का अल्लाह आसमान से उसके लिए फरिश्ते नाजल करेगा तो मोहतरम भाइयों ये पहला इनाम है अगले इनाम हम बाद के दरुस के अंदर जो है वो सिलसिले बार पड़ेंगे इसलिए मोहतरम भाइयों हमें चाहिए कि हम इन इबादतों के सिलसिले को जो है वो जारी रखें ताकि फरिश्ते हमारे लिए उतरें दुनिया में भी मौत के वक़्त भी अल्लाह की रहमत लेकर आएँ जनाजे में मैदान माशर में और इसी तरह फरिश्तों का प्रोटोकॉल भी साथ जन्नत में भी इंसान के साथ रहेगा इसलिए हमें इन इबादतों के सिलसिले को जो है वो आगे जारी रखना है और आखिर दावाना आलमीन